राम के बजाय कश्तियों पर फैशन के जलवे। सेनेगाल में मुनफरद फैशन शो। सेनेगाल के दारुल हुकूमत में फैशन वीक का एक मुनफरद शो उस वक्त खास तवज्जो का मरकज बना जब मॉडल्स ने रवायती राम के बजाय कश्तियों पर फैशन की नुमाइश की। दरियाई मंजर के दरमियान तैरती कश्तियों पर पेश किए जाने वाले फैशन शो नाजरीन के लिए एक बिल्कुल नया और दिलकश तजुर्बा साबित हुआ। इस मौका पर मॉडल्स ने मकामी सकाफती रिवायती कपड़ों और जदीद डिजाइन का हसीन इम्तजाज पेश किया। मुंतजमीन के मुताबिक इस शो का मकसद सेनेगाल के सकाफती वर्से को आलमी सतह पर उजागर करना था। पानी पर मुनक्किद किया गया शो न सिर्फ मॉडल्स के लिए चैलेंजिंग था बल्कि देखने वालों के लिए भी हैरत अंगेज मनाजर का बाइस बना। फैशन डिजाइनर्स ने इसे तख्लीकी जद्दत का बेहतरीन मुजाहरा करार दिया। इस अनोखी प्रेजेंटेशन ने सेनेगाल फैशन वीक को बैनुल अक़वामी मीडिया में नुमाया जगह दिलाई है।